शिखा जरा तुम ये से पकड़ना। हेलो, मुझे थोड़ा टाइम लग जाएगा। अपनी बीवी को ड्रॉप करने के बाद मैं ऑफिस ही आता हूँ आधे घंटे में। ठीक है। वही है सूरतें अपनी, वही मैं हूँ, वही तुम हो, मगर खो क्या हुआ शिखा? कुछ नहीं, कुछ चाहिए था आपको? मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं कह रहा था कि मैं तुम्हारी मदद कर दूं। तुम काफ़ी देर से किचन में अकेले काम कर रही हो। नहीं नहीं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मैं कर लूँगी काम। आप चाहिए आराम कीजिए।